स्वागत है आप दोस्तों का हमारे YouTube के चैनल वेलकम जोन में। आज हम आपको बताने जा रहे हैं Redmi Y2 या S2 भी कहा जाता है इसको, Redmi Y2 की eMMC के बारे में। इस फ़ोन में फ्लैशिंग नहीं हो रही है। देखिए, हम UMT से इसको फ्लैश करने की कोशिश करते हैं टेस्ट पॉइंट के द्वारा EDL मोड पर लगा करके। देखिए, हमने फ्लैशिंग का जैसे ही बटन दबाएंगे तो क्या होता है, यहाँ फ्लैशिंग स्टार्ट तो हमें दिख रही है, जो फायर हाउस वगैरह की फाइल सेंड होती है वो सेंड हो रही है, लेकिन इसमें फ्लैशिंग नहीं हो पा रही है और मोबाइल सिर्फ MI के लोगो पर रुका है। हैंग ऑन लोगो, MI Y2 हैंग ऑन लोगो की प्रॉब्लम आ रही है। देखिए, यहाँ फ्लैशिंग फेल्ड हो गई। तो कई बार की ट्राई करने पर भी यहाँ पर फ्लैशिंग फेल्ड हो जा रही है। तो इसमें हमें क्या करना होगा, इस वीडियो में हम इसी के बारे में जानने वाले हैं कि इस प्रॉब्लम का कैसे हम समाधान कर सकते हैं, सॉल्यूशन क्या है इस प्रॉब्लम का। तो वीडियो पूरी देखते रहें और हम आपको आगे बताएंगे कैसे इसका समाधान हम कर सकते हैं। यहाँ देखिए, फेल्ड आ जा रहा है। कई बार ऐसा होता है EMC की करप्ट हो जाती है, ख़राब हो जाती है या ड्राई सोल्ड हो जाती है, तो हमारे मोबाइल में फ्लैशिंग फेल्ड हो जाएगी और फ्लैशिंग नहीं होगी किसी भी टूल से। अभी हमने UMT टूल से इसको ट्राई कर रहे थे, तो हम एक बार UFI के टूल से भी ट्राई करते हैं इसको। लेकिन UFI टूल इसको पेड मानता है। पेड मीन्स वो क्रेडिट लेगा इसका। तो देखते हैं, अगर बिना क्रेडिट के करेगा तो ठीक, वरना इसको हम रिपेयर करने का तरीका आपको बताएंगे। तो अभी हमने UFI टूल ओपन कर लिया है। इसमें हम देखते हैं कि क्या रिस्पॉन्स आता है। यहाँ पर क्वालकॉम सेलेक्ट करके मॉडल सेलेक्ट करेंगे। तो इसमें ये एरर आ रहा है, ये फ़ोन सिर्फ MI पर रुका है, MI से आगे नहीं बढ़ेगा। ये इस कंडीशन में UMT से अगर आप इसको फॉर्मेट करेंगे तो फॉर्मेटिंग हो जाएगी, बट MI पर ही रुका रहेगा, क्योंकि eMMC करप्ट हो चुकी है, काम नहीं करेगी। तो हम यहाँ पर मोबाइल फ़ोन को फिर से EDL मोड पर लगा करके और यहाँ देखते हैं क्या रिज़ल्ट आता है इसका। यहाँ इसकी हमें फ्रमवेयर से फायर हाउस फाइल सेलेक्ट करनी होगी। तो इसका मॉडल है YSL। यहाँ हमने ऑलरेडी उसका लिंक कॉपी किया हुआ है। देखिए, यहाँ से अब इसकी हम फायर हाउस फाइल यहाँ पर देंगे, जो कि लोडर फाइल होती है। इसकी लोडर फाइल्स देना ज़रूरी है, उसके बिना ये आइडेंटिफाई नहीं करेगा, क्योंकि ये फाइल UMT में ऑलरेडी कंपनी से ही होती है, लेकिन इसमें हमें देनी होती है। तो मोबाइल को EDL मोड पर डालेंगे। EDL मोड वही होता है जिसमें कॉम पोर्ट बनता है 9008 वाला, या QD लोडर भी बोलते हैं उसको। तो इसको EDL मोड बोला जाता है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर इसने क्रेडिट के लिए बोला, ये इसको नहीं ले रहा है इस फ़ोन को। खैर, ये दूसरे और भी कुछ लोडर आते हैं जिनको लगा करके ले लेता है, लेकिन प्रॉब्लम eMMC की है, तो इस तरह से सही नहीं हो सकता। तो अगला स्टेप हम इसमें लेंगे। आप देखते रहिए वीडियो। तो इसका हम सबसे पहले हमें बोर्ड ही निकालना होगा, मतलब बोर्ड बाहर निकाल करके मैं आपको दिखाता हूँ इसकी IC कौन सी है। eMMC हमें इसकी eMMC IC को निकाल कर UFI बॉक्स में लगा कर के रिपेयर करना होगा। तो इसमें क्या एरर आता है और कैसे रिपेयर होती है, ये आपको आगे पता चलेगा इस वीडियो में। तो वीडियो पूरा देखें।
ये हमने इसका मेन बोर्ड निकाल दिया बाहर। इसमें जो आपको आईसियाँ दिख रही हैं, 2 आईसियाँ दिख रही होंगी। चलिए मैं इसको जूम कर देता हूँ ताकि आप आराम से देख पाएँ। देखिए, ये है इसकी ईएमएमसी, इसके हाइनिक्स की इसमें ईएमएमसी लगी है। इस आईसी को हमें निकालना होगा। तो निकालने का तरीका, रिबोलिंग का तरीका सब इसमें दिखाया गया है। तो वीडियो को पूरा आप देखें और समझें कैसे करना है। इसमें जल्दबाजी बिल्कुल ना करें, आराम से हमें आईसी निकालना है और रिपेयर करके लगाना है। दोस्तों, आईसी निकल चुकी है, पीसीबी हम क्लीन कर चुके हैं। क्लीन से मीन्स जो सोल्डर था इसका यूज़लेस वाला, वो हमने हटा दिया है। अब ये आईसी हमने बाहर निकाल दी है। इस आईसी की हमें अब बॉल्स बनानी होगी। इस आईसी को रिबॉल करना होगा। रिबॉल नहीं करेंगे तो जो इसका अडाप्टर है यूएफआई वाला, वो सही से इसको डिटेक्ट नहीं करता। और रिबॉल तो हमें करनी ही है, लगानी है आईसी वापस, तो रिबॉल हमें करनी ही पड़ेगी। तो इस आईसी को रिबॉल कर लेते हैं। रिबॉलिंग का पूरा प्रोसेस आप देख सकते हैं कैसे हम रिबॉल कर रहे हैं इसको।
तो दोस्तों आईसी हमारी रिवॉल्व हो चुकी है सक्सेसफुली। देखिए सारी बॉल्स बन चुकी हैं इसकी। अब इस आईसी को हम यूएफआई बॉक्स में हमने लगा दिया है अडाप्टर में उसके। यहाँ इसकी हमने आइडेंटिफिकेशन लिया है, आइडेंटिफाई किया है ईएमसी को। तो देखिए यहाँ पर इसका मॉडल शो हो रहा है, लेकिन यहाँ पर ये एरर आ रहा है कंज्यूमिंग का। तो ये एरर नहीं आना चाहिए यहाँ पर। इस एरर को आप देख सकते हैं कैसे हटाएंगे, लेकिन हमें पहले इसके पार्टीशन का बैकअप लेना होगा। देखिए हमने जो पार्टीशन सेलेक्ट किए हैं, इन पार्टीशन को हमें रीड करना होगा। इसके पार्टीशन रीड करना ज़रूरी है, वरना इसके IMEI नंबर वगैरह करप्ट हो जाएंगे। तो इनका बैकअप लेना बहुत ज़रूरी होता है। देखिए इन फाइलों का हमने बैकअप बना दिया है, सभी फाइलें रीड हो रही हैं। हालांकि इतनी फाइलों की ज़रूरत नहीं होती है, कुछ ही फाइलें काम की होती हैं इसमें, मॉडम MST1 MST2। लेकिन हम सभी फाइलें ले लेते हैं इसकी सेफ्टी के लिए। सिस्टम फाइल, यूज़र डेटा फाइल नहीं लेते हैं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा साइज़ की फ़ाइल होती है। उसके अलावा छोटी जितनी फाइल्स होती हैं उनको हम बैकअप में बना लेते हैं। देखिए यहाँ पर ये फाइलें बैकअप हो चुकी हैं सारी। ये सारी फाइल्स का बैकअप बन चुका है। अब अगला स्टेप हमें क्या करना है वो बहुत ध्यान से आपको देखना है। वैसे इसका एक तरीका यहाँ से भी होता है कि हम देखिए पहले इसको आइडेंटिफाई कर लेते हैं। देखिए आइडेंटिफाई में मॉडल भी दिखा रहा है, लेकिन नीचे ये रेड कलर का जो एरर आ रहा है ये नहीं आना चाहिए। यहाँ से हम इसकी डंप भी रीड कर सकते हैं, लेकिन इस फ़ोन में हमें डंप फाइल रीड करने की ज़रूरत नहीं है, वरना यहाँ से हम 1 GB 2 GB की डंप फाइल भी रीड कर सकते थे, लेकिन हमें ज़रूरत नहीं है, तो हम डंप रीड नहीं करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर क्लिक करना है EMC पार्टीशन पे, भी पार्टीशन में बनाने हैं, यहाँ क्लिक करना है। ध्यान से देखिए यहाँ पर इनको क्लिक करना है, यहाँ पार्टीशन पे आना है, इस जगह पर देख लीजिए। यहाँ नीचे वाले चारों पांचों ऑप्शन को सेलेक्ट करना है, इनको टिक लगा करके राइट करेंगे हम यहाँ से। ये 1 टाइम राइट होता है, ध्यान रखना है हमें। और डेटा सभी डिलीट हो जाएगा जो भी EMC के अंदर होगा। EMC फुल ब्लैंक हो जाएगी। देखिए डन हो चुका है। अब आइडेंटिफाई करेंगे तो जो मॉडल नंबर शो हो रहा था हमारा, जो एरर आ रहा था, सब खत्म हो चुका है। अब इसमें से एरर भी हट चुका है, अभी यहाँ पर कोई एरर नहीं है, एरर रिपेयर हो चुका है। तो जो ये हमने बैकअप लिया था, इसका बैकअप फाइल्स को हम यहाँ से रिस्टोर कर सकते हैं। देखिए वही फोल्डर हम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे जो कि हमने बैकअप लिया था, उस फोल्डर को सेलेक्ट करेंगे, लेकिन यहाँ नहीं करना, हमें यूज़र पार्ट में करना है। यहाँ से वही फोल्डर सेलेक्ट करेंगे। देखिए सारी फाइल्स जो हमने बैकअप ली थी वो यहाँ ऑटोमेटिक आ गई हैं। यहाँ से इसको राइट करेंगे सिंपली, क्योंकि अगर ये राइट नहीं करेंगे तो इसके IMEI नंबर नहीं आएंगे, तो ये राइट करना ज़रूरी है। तो दोस्तों इसका एरर हटाने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, सिर्फ कुछ ही सेकंड में इसका एरर रिमूव हो जाता है। लेकिन एरर के साथ साथ पूरी EMC का डेटा भी चला जाता है। तो इसीलिए हम इसका बैकअप रखते हैं ताकि बाद में रिस्टोर कर सकें। देखिए दोस्तों ये यहाँ से फाइल्स राइट हो चुकी हैं, लेकिन अभी भी हमारा मोबाइल यहाँ से देखिए आइडेंटिफाई करते हैं, मॉडल नंबर शो नहीं होगा, लेकिन यहाँ पर इनकैप्चर्ड लिखा रहा है, लेकिन डेटा इसमें राइट हो चुका है। इसके जो पार्ट हैं वो पार्ट इसमें राइट हो चुके हैं। अब हमें इसमें फ्लैशिंग करनी होगी, लेकिन हम फ्लैशिंग यहाँ से भी कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ से नहीं करेंगे। देखिए अडाप्टर से हमने आईसी निकाल दी है। अब हम इस आईसी को, जो मेन बोर्ड है इसका मदरबोर्ड, यहाँ पर रिसोल्व करेंगे। हम इसको फ्लैश करेंगे बोर्ड में लगाकर।
वैसे इसको वहाँ भी फ्लैश किया जा सकता था, लेकिन इसकी क्वालकॉम वाला ईडीएल मोड पर होता है, फास्ट स्पीड आती है, ठीक से हो जाता है, तो कोई ज़रूरत नहीं है आपको यूएफआई से फ्लैश करने की। सिर्फ यूज़र पार्ट जो हमने रीड किए थे वो राइट कर दिए हैं इसमें। अब इस ईएमसी आईसी को रिसोल्व कर देंगे। तो दोस्तों हमने ईएमसी को लगा दिया है मदरबोर्ड में।
जो इसका मदरबोर्ड है इसमें एएमसी इंस्टॉल हो चुकी है। थोड़ा ठंडा होने देते हैं, बहुत हीट होती है, तो अब ठंडा हो चुका है ये, इसीलिए हमने वेट किया था इसका। अब इसको मोबाइल फ़ोन में लगाएंगे तो मोबाइल फ़ोन ऑन नहीं होगा, क्योंकि इसमें सिस्टम फाइल नहीं है। तो कुछ नहीं करना है, अभी इसको सीधे ईडीएल मोड पर हमें लगाना है फ़ोन को। ईडीएल मीन्स 9008 वाला कॉम पोर्ट बनेगा, क्यूडी लोडर। यहाँ पर टेस्ट पॉइंट से हमें इसको ईडीएल मोड पर लेना होगा। यहाँ से टेस्ट पॉइंट शॉर्ट करेंगे और डेटा केबल लगा देंगे। अब हम इसको फिर यूएमटी टूल से ही फ्लैश करेंगे। यहाँ हमें इसकी फर्मवेयर सिलेक्ट करनी होगी। अब ये इसकी फ्लैशिंग तो आप लोग जानते ही होंगे कैसे फ्लैश होता है। ये इस टाइम यूएमटी टूल से भी फ्लैश हो सकता है, क्यू फिल से भी हो सकता है, और जितने भी क्वालकॉम के टूल आते हैं उनसे फ्लैश हो सकता है। देखिए दोस्तों, यहाँ हमने फ्लैशिंग प्रोसेस स्टार्ट कर दिया है। अब देखते हैं इसमें कोई एरर आता है या नहीं, क्योंकि एएमसी की प्रॉब्लम थी तो इसलिए कोई एरर नहीं आना चाहिए। देखिए दोस्तों, फ्लैशिंग स्टार्ट हो चुकी है और इसमें कोई भी एरर नहीं आ रहा। इसका मतलब ईएमसी सक्सेसफुली लग भी चुकी है और रिपेयर भी हो चुकी है, काम भी कर रही है। तो यहाँ पर फ्लैशिंग कंप्लीट होने वाली है बस। तो देखो दोस्तों, ये फ्लैशिंग कंप्लीट हो चुकी है और कोई एरर नहीं आया। तो हमारी ईएमसी वर्क कर रही है परफेक्टली। अब इसको रिमूव करके बैटरी हटा के दोबारा लगाएंगे और मोबाइल को ऑन करके चेक करेंगे। मोबाइल को ऑन करके मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, मोबाइल भी ऑन हो चुका है। चार्जिंग में लगा देते हैं इसको, बैटरी डाउन हो सकती है।
तो दोस्तों ये हमारा फ़ोन सक्सेसफुली फ्लैश हो चुका है। अगर आपको कोई भी इस टाइप का एरर आता है तो आप यूएमटी से इसको हटा सकते हैं। और अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर या वेबसाइट का हमारा लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ क्लिक करके मेरा नंबर आप लोगों को मिल सकता है। तो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं अपने स्क्रीनशॉट और एरर। देखिए दोस्तों, फ्लैश हो चुका है फ़ोन और फ़ोन स्टार्ट हो चुका है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। जुड़े रहिए हमारे साथ और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल। और वीडियो कैसा लगा ये कमेंट्स में ज़रूर बताएं और लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ओके दोस्तों, बाय बाय।